हेलो दोस्तों, सेहत के सिलसिले में हमारी तंदुरुस्ती हजार नियामत है सीरीज में हम आज आपको बता रहे हैं कि घुटनों के अंदर जब दर्द होने लगता है और उनके अंदर जो है कट कट की आवाज आने लगती है, यानी कि उठते और बैठते वक्त जो है उसमें से कट कट की आवाज आती है या खर खर की आवाज आती है, तो वो किस वजह से आती है और उसके लिए हम क्या कर सकते हैं। देखिए, जनरली ये चीज जो है आपका अक्सर देखने में आती है या तो ओल्ड एज में, यानी कि बूढ़े आदमियों में, या फिर जो है जिनके जोड़ों पर सूजन होती है यानी कि आर्थराइटिस जैसे केसेस में, या फिर जो है खासतौर से सर्दियों के सीजन में। क्योंकि सर्दियों के सीजन में क्या होता है कि जो इसके अंदर लार होती है, घुटनों के जॉइंट के अंदर जो लार होती है वो थोड़ा सा गाढ़ी हो जाती है, या इसी तरह से जब जो है आपका आर्थराइटिस जोड़ों का दर्द वगैरह होता है, जोड़ों में सूजन होती है, तो उनमें जो है जगह कम हो जाती है, गैप कम हो जाता है। तो उस वजह से चलते उठते बैठते वक्त जो बोन्स की हड्डियों की सरफेस है जिनसे जो बन रहा है वो आपस में थोड़ा सा रगड़ खाने लगती है, तो उस वजह से वो आवाज जो है पैदा होती है, कटर कटर की आवाज आती है। तो इससे हम कैसे छुटकारा पा सकते हैं, किस तरह से जो है हम इसका इलाज करेंगे, तो इसमें आप इस तरह से देख सकते हैं कि ये आपका ये ज्वाइंट है, ये एक जोड़ है, एक बोन ये है, एक बोन ये है, यानी कि हड्डी है, एक हड्डी है। इसके बीच में यहां पर एक जो है लार जैसी चीज भरी होती है, यानी कि अंडे की सफेदी की तरह की एक चीज भरी हुई होती है जिसको हम लार कहते हैं या राल कहते हैं, या जो है आपका चिकनाहट जो आप कह सकते हैं वो होती है, जिसकी वजह से ज्वाइंट आपस में रगड़ नहीं खाते हैं। लेकिन बुढ़ापे के वक्त ये चीज जो है कम हो जाती है, ये लार जो है आपका कम हो जाती है, इसको साइनेबल फ्लूइड कहा जाता है, ये कम हो जाती है। या जब हड्डियों के ऊपर सूजन आ जाती है तो ये गैप कम हो जाता है, ये गैप कम हो जाता है, तो इसकी वजह से बोन जब चलती फिरती है तो वो आपस में रगड़ खा सकती है। या सर्दी के मौसम में जो है आपका ये जो इसके अंदर लार है ये कैसी रहती है, गाढ़ी हो जाती है, तो उसकी वजह से भी ये मूवमेंट जो है करते वक्त जो है आवाज होती है। लेकिन जैसे जैसे दिन निकलता है या आदमी हरकत में आता है, काम करना शुरू करता है, तो ये आवाज कम होने लगती है। तो इसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं, किस चीज के जरिए जो है इसको क्योर किया जा सकता है, इसमें आपका जो है सिर्फ 3 चीजें हैं जो आपको बता रहा हूं। इसको आप रोजाना इस्तेमाल करेंगे तो आपका ये परेशानी जो है आपकी दूर हो जाएगी। तो यानी जोड़ों की चिकनाहट जो है वो आपकी वापस आएगी और आप जो है सरपट दौड़ने लगेंगे, यानी कि अच्छी आसानी से जो है वो आपका चलना फिरना शुरू कर देंगे। तो इसके अंदर देखिए जो 3 चीजें हैं, अखरोट की गिरी, हल्दी पाउडर और दूध, ये 3 चीजें हैं। और चौथी चीज जो होती है आपका एलोवेरा होती है, यानी कि घी कवार जिसको कहते हैं। देखिए, अखरोट की गिरी, हल्दी पाउडर, मिल्क वगैरह जो है, इनके अंदर अगर हम सब्सटेंस को देखते हैं, इनके इंग्रेडिएंट्स को देखते हैं कि इनके अंदर क्या है जिसकी वजह से ये आप इस ज्वाइंट को जो है वो आपका स्मूथ कर देती है या चलने लायक बना देती है। तो इसके अंदर जो है हल्दी के अंदर जो है आपका कर्क्यूमिन मौजूद होता है इंग्रेडिएंट्स, और बाकी इन तीनों चीजों के अंदर जो है विटामिन्स है, एंजाइम्स है, मिनरल्स है, अमीनो एसिड है, प्रोटीन है, फैट है। तो इन सबके कॉम्बिनेशन से एक जो सब्सटेंस तैयार होता है, जो एक मेडिसिन तैयार होगी, वो आपको इस बीमारी से निजात दिला देगी। इसमें करना क्या है, इसमें करना यह है कि आपका अखरोट की गिरी दो अखरोट की गिरी रात को पानी में भिगो कर रख दीजिएगा, और सुबह के वक्त जो है 1 गिलास या आधा गिलास जितना आप पी सकते हैं गुनगुना दूध ले लीजिएगा, और उसके अंदर 1/4 चम्मच जो है आपका हल्दी की मिक्स कर दीजिएगा। और उसके बाद जो है आप उस गिरी को, जो आपने रात को भिगोई थी अखरोट की गिरी, उसको चबा चबा के अच्छी तरह से खाते रहिए और धीरे धीरे सिप करके उस दूध को पी लीजिएगा। रोजाना सुबह खाली पेट जो है आप इस काम को करेंगे। उसके बाद दोपहर के वक्त घी कवार का एक टुकड़ा ले लीजिएगा। घी कवार जो साफ सुथरा, जिसके ऊपर धब्बे या कालापन नहीं होता है या गांठे से नहीं होती, वो वाला नहीं लेना है, बिल्कुल साफ सुथरा जो है आपका घी कवार लेना है। तो घी कवार को ऊपर से छील के उसके अंदर से गूदा निकलेगा, वो 10 ग्राम गूदा जो है उसका अंदर पल्प जो है वो ले लीजिएगा। या तो आप उसको ऐसे ही निगल लीजिएगा, अगर आप आसानी से निगल सकते हैं तो उसको ऐसे ही निगल लीजिएगा, या फिर जो है उसको मिक्सर ग्राइंडर में उसका जूस सा निकाल के और 1 गिलास पानी के अंदर उसको मिला के उसको आप पी लीजिएगा। तो इस तरह से आप तकरीबन 15 से 20 दिन करते हैं तो आपकी ये परेशानी जो है कम होना शुरू हो जाएगी, यानी कि जोड़ों के अंदर जो कटकट की आवाज आ रही थी
वो कम होना शुरू हो जाएगी। तो ये जो सब्सटेंस है, इनकी एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट क्वालिटी की बिना पर जो है क्या होगा कि जो इसके अंदर सूजन वगैरह आई है वो सूजन कम हो जाएगी और एनर्जी लेवल जो है आपका बढ़ जाएगा। और इसी के साथ साथ जो मेम्ब्रेन है जिसमें से ये चीज सीक्रेट होके जो चीज जो है खारिज होके इस जगह इकट्ठी होती है, वो मेम्ब्रेन जो है अपना फंक्शन बढ़ा देंगे और उसके अंदर जो है वो सीक्रेशन ज्यादा होने लगेगा, जो कि आपका इस ज्वाइंट को लुब्रिकेट करने में, चिकना करने में बहुत अहम रोल अदा करता है। तो इस तरह से आप इसको इस्तेमाल करेंगे और इस्तेमाल करने के बाद आपके ज्वाइंट के अंदर जो कटकट की आवाज आ रही है वो धीरे धीरे जो आपका खत्म होती चली जाएगी। तो इस तरह से आप जो है अपना इलाज कर सकते हैं। इस नुस्खे के साथ अगर आप नॉनवेज है, नॉनवेज का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो बकरे के पाए आते हैं, बकरे के पाए बाजार में बने बनाए भी मिल सकते हैं, यानी कि तैयार शुदा भी मिल सकते हैं, या फिर आप अपने घर लाके उनको तैयार कर सकते हैं, उनकी सब्जी, उनका रस जो है वो निकाल सकते हैं। तो उसका अगर आप इस्तेमाल करें तो ये जो कंडीशन है ये और ज्यादा जल्दी जो है आपकी ठीक हो जाएगी। तो ये था हमारा आज का लेक्चर कि घुटनों से जो कट की आवाज आ रही है वो किस तरह से खत्म की जाए। तो इसमें से कोई बात अगर नहीं समझ में आई है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, और अगर हमारा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक्स।